अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ये देखें आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने बलूचिस्तान के सैलाब से मुतासर इलाके बाग हेड में ये राशन लेके पहुँचे हैं और ये जिस तरह आप देख सकते हैं कि ये मुतासरीन भाई ये ड्रम लेके और 4 पाई बांसों के साथ इन्होंने कश्ती बनाई है। ये हमसे राशन वसूल किया है और ये राशन लेके ये दूर जहाँ इनके घर हैं वहाँ तक ये लेके पहुँचेंगे। तो अल्लाह ताला इनके लिए आसानियाँ फरमाए और अल्लाह ताला इनकी इंसानियत फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर।